हेलो फ्रेंड्स, हाउ इज एवरीवन। फ्रेंड्स, वेलकम टू द कोर्स ऑफ बिजनेस एनालिटिक्स 101। हियर इन यू आर गोइंग टू लर्न सी पाइथन जैसे एडवांस टूल्स, एसक्यूएल, पाइथन, आपने इनका नाम सुना होगा, जो आजकल बहुत ज्यादा यूज होते हैं बिजनेस एनालिटिक्स में, कोडिंग में। एंड आपके साथ कौन है आपको जो ये चीजें सिखाएंगी? यू हैव एन इंडस्ट्री एक्सपर्ट who is specializing in the field of business analytics. उनके आप credentials सुनेंगे तो आपको मजा ही आ जाएगा guys. A graduate from SRCC, a chartered accountant rank holder, a CFA rank holder. She has worked at the top places. She has worked at the big four. She has worked at the top MNCs and business analytics की profile में. She is an authority. उनके साथ वो उनकी टीम में शी वर्किंग विद द टॉप एमबीए ग्रेजुएट्स, टॉप इंजीनियर्स एंड जो फाइनेंस के प्रोफेशनल्स हैं, सब लोग साथ में काम कर रहे हैं एंड शी इज हैंडलिंग द टॉप असाइनमेंट्स ऑफ बिजनेस एनालिटिक्स। उनसे आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेंगी। ट्राई टू गेन द मैक्सिमम बेनिफिट आउट ऑफ हर एक्सपीरियंस एंड नॉलेज। आई can assure you guys that you are going to gain a significant value addition. SQL में, Python में, advanced level की business analytics कैसे होती है, इस short course में you are going to learn each and everything in detail, right? कैसे practically सारी चीजें apply होती हैं, शुभांगी मैम से आपको सारी चीजें सीखने को मिलेंगी and again try to gain maximum benefit and knowledge out of her experience, right? So all the very best guys. And I hope you like the course. Please give the feedback also of the course. And discussion forum पे आप doubts वगैरह पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है. And all the very best. And let's start the session. Hello, hi friends. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब happy हैं और healthy हैं. I am Shubhangi Jain. और मैं आप लोगों के साथ जुड़ी हूँ इस सीरीज में, विच आई लाइक टू कॉल बिजनेस एनालिटिक्स 101। दिस सीरीज इज बेसिकली टू गिव यू सम कॉन्टेक्स्ट ऑफ व्हाट इज बिजनेस एनालिटिक्स, हाउ इट इज डन, हाउ इट इज यूजफुल फॉर बिजनेसेस इन इंडस्ट्री, हाउ एग्जैक्टली थिंग्स मूव, व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनालिटिक्स, एंड फॉर ईच ऑफ दोज डिफरेंट टाइप्स वी विल ऑल्सो have some fun sessions through case studies. We will try to see how real life industry examples work. But usse pehle main aapko quick introduction deti hu. I am also a chartered accountant and a CFA, so commerce background as all of you. I am into analytics for about 4 years now, actually 5. So मैंने इतना एनालिटिक्स कर लिया है, मैं अपने वर्क एक्सपीरियंस ही भूल गई हूँ कि कितने हैं एग्जैक्टली, बट इट्स बीन अ फन जर्नी एंड आई विल से आप सबको बेसिक्स पता होना बहुत जरूरी है, बिकॉज अल्टीमेटली एवरीथिंग इज गोइंग टू मूव टू एनालिटिक्स एंड इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू लर्न दीज की स्किल्स। आई वुड कॉल देम की रादर देन ऑप्शनल, बिकॉज they're no longer optional. You must learn them, at least the basics of it. So start karte hain, wahi agenda hai hamare is series ka via 7 different sessions. So I'm going to share my screen and show you our learning plan. Ha, I'm not able to fit myself. Okay, so as I said, our objective is Business Analytics 101 and our learning plan has 7 sessions. Total, the duration of the course would be around 6-6.5 hours. So very short course. Aap chaho to 2 din mein sab kuch khatam kar sakte ho. Aapko basics ka bahut achha idea lag jayega. Then you can read up, you can research and then come back with questions. But to start with, to give you a bit of context, we have 7 sessions. What is business analytics? What are their types? What logistics you would need for the case studies? Then what is Python, which is a hot topic right now? Then machine learning, model prediction, accuracy,
वी विल ऑल्सो टच अपॉन सीक्वल एंड पावर पिवट टूवर्ड्स द एंड ऑफ द सीरीज. बट सीक्वल एंड पावर पिवट ऑनेस्टली आर वेरी वेरी सिंपल, तो उसमें आपको ज्यादा टाइम नहीं लगेगा. आई वुड से यू स्टार्ट विद पाइथन, देन इट विल बी मच इजियर टू ग्रेस्प सीक्वल एंड पावर पिवट. बट ऑफकोर्स अप टू यू, इफ यू वॉन्ट यू कैन स्टार्ट इन द रिवर्स ऑर्डर, यू कैन फर्स्ट अंडरस्टैंड पावर पिवट देन मूव टू सीक्वल एंड देन टू पाइथन, टोटली अप टू यू. But I will suggest in this series, start with Python because that's how my flow will is going to be during the whole sessions. So let's start with our first session, which is around the introduction of business analytics, what exactly it is, what are its types, what are the tools, and some logistics, which are also very, very important. तो चलते हैं. सबसे पहले बिजनेस एनालिटिक्स है क्या, राइट? सो बिजनेस एनालिटिक्स इज अ सेट ऑफ डिसिप्लिन्स एंड टेक्नोलॉजीज फॉर सॉल्विंग बिजनेस प्रॉब्लम्स यूजिंग डेटा एनालिसिस, स्टेटिस्टिकल मॉडल्स एंड अदर क्वांटिटेटिव मेथड्स. तो वन इम्पॉर्टेंट थिंग, बिजनेस एनालिटिक्स में आपको थोड़ा बहुत स्टेटिस्टिक्स आना बहुत जरूरी है, अदरवाइज डेटा एनालिसिस करना बहुत मुश्किल हो जाता है. कोई भी डेटा एनालिसिस आप करते हो जहाँ पे मिलियंस और मिलियंस ऑफ डेटा है किसी एक बहुत बड़े सर्वर पर, आप वो डेटा पुल करके कुछ एनालिसिस करते हो, उसके बाद बिजनेस को इनसाइट्स देते हो, उसके बेस पे बिजनेस कुछ भी डिसीजंस बनाता है, इस पूरे प्रोसेस को बोलते हैं बिजनेस एनालिटिक्स, राइट? सो एज द नेम सजेस्ट, एनालिटिक्स, क्योंकि ये आप कुछ एनालाइज कर रहे हो, डेटा एनालाइज कर रहे हो, और बिजनेस क्योंकि ये बिजनेस के डिसीजन मेकिंग में हेल्प कर रहा है, राइट? तो दैट इज बिजनेस एनालिटिक्स. अब आप लोगों में से कितने लोगों के कुछ रिश्तेदार हैं जो करोल बाग में बिजनेस करते हैं? तो सब लोग अपना अपना हाथ उठाएंगे जिस जिसके रिश्तेदार करोल बाग में बिजनेस करते हैं. तो मेरे भी रिश्तेदार हैं, सबके होते हैं दिल्ली में. अगर आप दिल्ली से बाहर के हैं तो कोई भी और जगह हो सकती है जहाँ पे मेन बिजनेसमैन होलसेल रिटेल का काम होता हो. तो इन दिल्ली देयर इज अ प्लेस कॉल्ड करोल बाग, जहाँ पे बहुत सारे बिजनेसमैन हैं, बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बिजनेसेस होते हैं. तो हमारा भी एक शॉप है वहाँ पर, मेरे मामा जी की, विच इज अराउंड बेडशीट्स एंड क्लोथिंग. तो वो क्या करते हैं, और कोई भी बिजनेसमैन करोल बाग में या ऑल अराउंड द वर्ल्ड क्या करेगा, जब भी उसकी महीने की सेल्स क्लोज होगी वो चेक करेगा कि अच्छा उसके पास ये स्टॉक है, इतना स्टॉक और मंगवाना है. फिर वो देखेगा कि बगल वाले ने क्या डिस्काउंट दिया, मैं भी उससे अच्छा या उतना डिस्काउंट दूंगा अपने नेक्स्ट कस्टमर्स को ज़्यादा सेल्स लाने के लिए. फिर वो ये भी देखेगा कि फिर वो कुछ एस्टिमेशन करने की भी कोशिश करेगा कि अगले महीने मेरी सेल्स बढ़ेगी कम होगी, डिपेंडिंग ऑन मार्केट एनवायरमेंट, डिपेंडिंग ऑन माई प्रीवियस एक्सपीरियंस, डिपेंडिंग ऑन द कस्टमर्स फीडबैक, या फिर जो पहले जैसा भी उनका हुआ बेस्ड ऑन हिस्टोरिकल डेटा. सो इस सबको बिजनेस एनालिसिस कहते हैं. दिस इज ऑल बिजनेस एनालिटिक्स. कोई छोटा बिजनेसमैन है तो छोटे स्केल पे कर रहा है, कोई बड़ा बिजनेसमैन है तो थोड़े बड़े स्केल पे कर रहे हैं, कोई मल्टी नेशनल कंपनी है तो उसके सर्वर स्टोर्ड हैं, उसके सारे हिस्टोरिकल इन्फॉर्मेशन वहाँ पे है, वो डेटा पुल करके और कॉम्प्लेक्स एल्गोरिदम्स बना रहा है. बट सब लोग अल्टीमेटली या तो कॉम्पिटिटर एनालिसिस कर रहे हैं या प्रिडिक्टिव एनालिसिस कर रहे हैं, जिसमें वो ये जानने की कोशिश कर रहे हैं कि अगले महीने क्या होगा, मैं अपनी अपना धंधा कैसे बढ़ाऊँ या अपनी कॉस्ट कम कैसे करूँ, या फिर कोई कोशिश कर रहा है ये जानने की कि मेरा अगला कोर्स ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, राइट? मुझे डिस्काउंट देना चाहिए, मुझे ऑफर देना चाहिए, मुझे कैशबैक देना चाहिए, या फिर मुझे उधार देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए. सो ऑल दिस इज बिजनेस एनालिटिक्स. कोई भी टाइप का एनालिसिस आप करते हो बिजनेस को ग्रो करने के लिए, बिजनेस की डिसीजन मेकिंग के लिए, वो सब बिजनेस एनालिटिक्स है, राइट? तो इसी से हमें पता चलता है व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ बिजनेस एनालिटिक्स. मेजरली चार तरीके के बिजनेस एनालिटिक्स हैं. डिस्क्रिप्टिव, जहाँ पे आप ये जानने की कोशिश कर रहे हो कि हिस्टोरिकल डेटा के बेसिस पे आपके ट्रेंड्स क्या हैं, पैटर्न्स क्या हैं. अभी आप इससे कोई इन्फ्लुएंसेस या प्रिडिक्शंस नहीं बना रहे, आप सिर्फ जो ऑलरेडी हो चुका है वो रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हो.
तो अगर अपना करोलबाग वाला एग्जाम्पल लें तो सपोज मेरे मामा जी ने ये देखा कि उनकी सेल्स कितनी हुई बेडशीट्स की, पिलो कवर्स की, सोफा कवर्स की, टेबल कवर्स की, तो सपोज उनकी यहाँ पे 100 यूनिट्स बिकी 10,000 रुपए की, यहाँ पे उनकी 50 यूनिट्स बिकी 4,000 की, यहाँ पे उनकी 200 यूनिट्स बिकी 25,000 की, यहाँ पे उनकी 180 यूनिट्स बिकी 18,000 की, राइट right? तो ये हो गया डिस्क्रिप्टिव कि वो सिर्फ अपने हिस्टोरिकल ट्रांजैक्शनल डेटा से एक सेल्स समरी बना रहे, तो उसको हमने बोला डिस्क्रिप्टिव। अब मानो कि वो कुछ डायग्नोसिस करना चाहते हैं इसी सेल्स समरी का, मतलब वो ये जानना चाहते हैं कि अगर कुछ हुआ तो वो क्यों हुआ। सपोज ये उनकी अप्रैल मंथ की सेल्स थी, ऐसे ही उनकी कुछ मई मंथ की भी सेल्स हैं, सपोज यहाँ पे उनकी इसकी 12,000 हो गई, सपोज इसकी 2,000 हुई, सपोज इसकी 30 हो गई, सपोज इसकी 15 हो गई। तो डायग्नोस्टिक में वो क्या करेंगे, वो ये कोशिश करेंगे कि ये मेरी सेल्स बढ़ी तो क्यों बढ़ी, ये कम हुई तो क्यों कम हुई, ये क्यों बढ़ी ये क्यों कम हुई, मेरा कॉम्पिटिटर की वजह से कम हुई, मेरी मार्केट एनवायरमेंट की वजह से कम हुई, मेरी प्रोडक्ट की क्वालिटी की वजह से कम हुई, या एक्स वाई जेड कोई भी अदर रीजन था जिसकी वजह से सेल्स बढ़ी घटी, या कॉस्ट बढ़ी घटी, या फिर मेरे कस्टमर्स का फुटफॉल बढ़ा घटा, या फिर कोई भी और मेरी ओवरऑल मार्केट पोजिशनिंग या मार्केट शेयर बढ़ा घटा, वो सब डायग्नोस्टिक है। मतलब आप कुछ डायग्नोसिस करने की कोशिश कर रहे हो कि आपका आपका जो भी इवेंट हुआ उसका कॉज क्या है और वो उसका इफेक्ट क्या हो सकता है आपकी अगले मंथ की सेल्स पे या अगले किसी भी और फ्यूचर पोस्ट के लिए। सो दैट्स डायग्नोस्टिक एनालिटिक्स। फिर एक होता है प्रिडिक्टिव एनालिटिक्स। प्रिडिक्टिव में वो क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, प्रिडिक्टिव में वो ये जानना चाहते हैं कि चलो इस महीने मेरी सेल्स थी 12,000, पिछले महीने मेरी सेल्स थी 10,000, अगले महीने मेरी सेल्स कितनी होगी। अब ये तो काम हो गया ज्योतिषी का, तो ज्योतिषी को तो नहीं बुला सकते क्योंकि वो हर महीने तो ज्योतिषी का हम एक्स्ट्रा पैसा नहीं देंगे, और ज्योतिषी की बात गलत भी हो सकती है क्योंकि वो तो अपनी गट फीलिंग से बोलेंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अपने लिए एक खुद मॉडल बनाना पड़ेगा जिसको हम बोलते हैं मशीन लर्निंग मॉडल, जिसमें हम एक प्रिडिक्ट करने की कोशिश करेंगे बेस्ड ऑन आर हिस्टोरिकल डेटा कि आगे क्या होगा, राइट। तो बेस्ड ऑन हिस्टोरिकल डेटा मतलब सपोज आपको प्रिडिक्ट करना है कि जून में क्या सेल्स होगी, तो आप क्या करोगे, अपने पुराने 12-13 महीने का डेटा उठाओगे, आप देखोगे कि मेरे जैन टू अप्रैल की सेल्स की वजह से मई की सेल्स जो हुई वो ज्यादा हुई कम हुई, कैसे इक्वेशन बनी, और फिर आप वो इक्वेशन को अपने नए डेटा पे लगाओगे ये देखने के लिए कि आपकी आगे की सेल्स की वैल्यू क्या होगी। तो इसके लिए आप खुद से तो वो इक्वेशन बना नहीं सकते, एक्स प्लस वाई इक्वल टू 10 तो है नहीं, तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक मशीन लर्निंग मॉडल बनाना पड़ेगा, यानी कि आपको सारा अपना हिस्टोरिकल डेटा उस मशीन को प्रोवाइड करना पड़ेगा, फिर वो मशीन आपके लिए एक इक्वेशन बनाएगा, फिर आप वो इक्वेशन अपने नए डेटा पे लगा के ये निकाल सकते हो कि आपके अगले महीने की सेल या फिर आपका कोई भी टारगेट वेरिएबल है तो अगले महीने वो कैसे अचीव होगा, आपका कोई भी टारगेट अगले महीने कैसे अचीव होगा, कस्टमर्स बढ़ाने हैं, कस्टमर्स छोड़ के ना चले जाए उनको रोकना है, सेल्स बढ़ानी है, मार्केट शेयर बढ़ाना है, कोई भी टारगेट हो सकता है, उसको हम बोलते हैं टारगेट वेरिएबल। तो अभी ये बहुत ही शॉर्ट इंट्रोडक्शन था प्रिडिक्टिव क्या होता है। एग्जैक्टली जब हम पाइथन के थ्रू प्रिडिक्टिव एनालिसिस करेंगे तब आपको बहुत क्लियर होगा टारगेट क्या है, वेरिएबल क्या है, डिपेंडेंट क्या है, इंडिपेंडेंट क्या है, ये मैडम क्या बोल रही है, इक्वेशन बनाओ, हिस्टोरिकल डेटा से बनाओ, नए डेटा पे लगाओ। अभी तो आप लोगों को कुछ समझ नहीं आ रहा होगा, कोई बात नहीं, अभी आप सिर्फ सुन लो, समझ बाद में लेना, ठीक। सो लिसनिंग इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट इन अंडरस्टैंडिंग, बट दीज आर टू डिफरेंट थिंग्स। तो अभी के लिए लिसन, अंडरस्टैंड आपको ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ सेशंस अपने आप आ जाएगी। देन देयर इज प्रिस्क्रिप्टिव,
प्रिस्क्रिप्टिव में क्या होता है कि आप कोई भी आपने एनालिसिस किया, चाहे प्रिडिक्टिव किया, चाहे डायग्नोस्टिक किया, चाहे डिस्क्रिप्टिव किया, उसके बेसिस पे आपने अल्टीमेटली प्रिस्क्राइब क्या किया, मतलब कोर्स ऑफ एक्शन क्या है। मुद्दे की बात बताओ कि ठीक है, मेरे को लग रहा है कि मेरी सेल्स अगले महीने 20,000 हो जाएगी बेस्ड ऑन माई हिस्टोरिकल डेटा, लेकिन अगर मुझे इसको 25 करना है तो मैं क्या करूं? मैं ऑफर दूं, मैं डिस्काउंट दूं, मैं कैशबैक दूं, मैं लोन पे काम करूं, मैं लोन में इंटरेस्ट रेट्स में डिस्काउंट दूं? तो एग्जैक्टली क्या आप प्रिस्क्राइब करते हो वो प्रिस्क्रिप्टिव एनालिटिक्स है। ठीक, तो ये चार तरीके के हैं, डिस्क्रिप्टिव, डायग्नोस्टिक, देन प्रिडिक्टिव एंड देन प्रिस्क्रिप्टिव। तो डिस्क्रिप्टिव में आप सिर्फ आज की पोजीशन असेस कर रहे हो, डायग्नोस्टिक में आप उस पोजीशन का एनालिसिस करके देख रहे हो कि ऐसा क्यों हुआ, प्रिडिक्टिव में आप अगला वैल्यू देखने की कोशिश कर रहे हो जो अभी तक आपके पास नहीं है, आप अगले मंथ का कुछ एस्टिमेट करने की कोशिश कर रहे हो, अगले साल का कुछ एस्टिमेट करने की कोशिश कर रहे हो, या आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर रहे हो कि कौन से कस्टमर्स छोड़ के चले जाएंगे, कौन से नए आएंगे, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, यानी कि फ्यूचर में क्या होगा वो जानने की कोशिश कर रहे हो। एंड प्रिस्क्रिप्टिव इज इन तीनों में से कुछ भी एनालिसिस करके आप अल्टीमेटली प्रिस्क्राइब क्या कर रहे हो, मतलब अल्टीमेटली मुद्दे की बात क्या है, अल्टीमेटली मुझे क्या करना चाहिए ताकि मेरा फ्यूचर बेटर हो जाए या जो मेरा टारगेट है वो अचीव हो जाए। राइट, सो दीज आर द फोर टाइप्स ऑफ बिजनेस एनालिटिक्स। अब ये चार टाइप बिजनेस एनालिटिक्स के, इसके लिए आप क्या क्या टूल्स यूज कर सकते हो कॉमन इंडस्ट्री में, उसमें सबसे पहला तो है अपना एक्सेल, जो आप में से ज्यादातर लोगों को आता ही होगा। तो एक्सेल में आप डिस्क्रिप्टिव बहुत आराम से कर सकते हो, डायग्नोस्टिक भी कर सकते हो, बट एक्सेल में प्रिडिक्टिव और प्रिस्क्रिप्टिव कर तो सकते हो बट इट्स वेरी डिफिकल्ट टू डू, क्योंकि आपको एक्सेल में मशीन लर्निंग मॉडल बनाने में बहुत ज्यादा कंप्यूटेशनली हैवी हो जाएगा, एक्सेल वोंट बी एबल टू हैंडल इट। देन SQL, SQL भी एक लैंग्वेज है जो रिलेशनल डेटाबेस पे चलती है, यानी कि टेबल्स के फॉर्म में जो डेटा स्टोर होता है उसको कॉल करने के, उसको टेबल्स को क्रिएट करने के काम आता है। तो SQL से भी अगेन डिस्क्रिप्टिव डायग्नोस्टिक आप बहुत अच्छे से कर सकते हो, बट आप प्रिडिक्टिव या प्रिस्क्रिप्टिव नहीं कर सकते। पावर BI में भी सेम, बट अगर आप पाइथन या आर यूज करो तो उसमें आप सब कुछ बहुत आसानी से कर सकते हो, क्योंकि उसकी लाइब्रेरीज अवेलेबल हैं, फंक्शंस अवेलेबल हैं, आप इजीली कॉल करो, इंग्लिश लैंग्वेज की तरह सेंटेंसेस लिखो और आपका मॉडल बनके तैयार हो जाता है मशीन लर्निंग का। तो सिर्फ सुनने में टेक्निकल है, कुछ टेक्निकल नहीं है। यू शुड जस्ट नो लिटिल बिट ऑफ स्टेटिस्टिक्स, लिटिल बिट ऑफ बिजनेस एनालिसिस, दोनों को मिलाओ तो बिजनेस एनालिटिक्स बन गया। इफ आई कैन डू इट, You can certainly do it, right? तो अब हम आपको बताते हैं कि आपको पाइथन सीखने के लिए क्या क्या इंस्टॉल करना पड़ेगा अपने सिस्टम्स में। तो आपको सिर्फ एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, उसके थ्रू मैं आपको पाइथन और SQL दोनों सिखा दूंगी। एक्सेल आप सबके पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होगा तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें आप पावर पिवट आराम से सीख सकते हो। फॉर पाइथन देर इज अ नेविगेटर कॉल्ड एनाकोंडा, जिसके थ्रू हम पाइथन स्क्रिप्ट्स लिखते हैं, पाइथन लैंग्वेज का इंटरफेस होता है ये। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एनाकोंडा पे जाना है, यानी कि आपको इस लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस लिंक पे क्लिक करोगे ये आपको ऐसा कुछ दे देगा। अब आपको क्या करना है, सिर्फ डाउनलोड पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका ये एनाकोंडा डाउनलोड हो रहा है। एनाकोंडा है क्या, एनाकोंडा एक डिस्ट्रीब्यूशन है, एक इंटरैक्टिव साइट है जहाँ पे पाइथन बहुत इजीली आप लिख सकते हो। पाइथन लैंग्वेज का इंटरफेस के लिए एनाकोंडा यूज होता है। तो यहाँ पे एनाकोंडा डाउनलोड हो रहा है,
510 MB का एनाकोंडा होगा। जैसे ही ये डाउनलोड होगा जस्ट क्लिक ऑन इट। आपको कुछ करना नहीं है, बस क्लिक करना है और नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, जब तक वो हो नहीं जाता तब तक आप इसको करो। रिमेम्बर आपको 64 बिट का ही करना है, तो आप इसको बस नेक्स्ट नेक्स्ट, आई अग्री, नेक्स्ट नेक्स्ट। अब मेरे केस में क्या है कि ऑलरेडी इसमें इंस्टॉल्ड है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पे एक अलग से बनाना पड़ेगा। ठीक, तो बस मैं यहाँ पे इंस्टॉल करूंगी, तो ऐसे ये इंस्टॉल हो जाएगा। और फिर जैसे ही ये इंस्टॉल होगा आप बस उसको फिनिश कीजिए और आपका एनाकोंडा इंस्टॉल हो जाएगा। ये सब स्टेप्स आपके इस प्रेजेंटेशन में भी अवेलेबल हैं कि आपको कहाँ पे क्लिक करना है, फिर आपको कैसे कैसे नेक्स्ट, आई अग्री, नेक्स्ट इंस्टॉल, और ये सब आपका सेटअप होगा। फिर कंप्लीटेड का ऑप्शन आएगा, फिर आप नेक्स्ट नेक्स्ट फिनिश करोगे और आपका एनाकोंडा इंस्टॉल हो जाएगा। अब मेरा इंस्टॉल हो रहा है, इट्स टेकिंग अ बिट ऑफ टाइम। तो अब मेरा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। अब मैं नेक्स्ट करूंगी, नेक्स्ट करूंगी, फिनिश करूंगी, राइट। तो बस उससे मेरा इंस्टॉल हो जाएगा। अब मुझे क्या करना है, सपोज आपको देखना है कि एनाकोंडा है क्या, तो आप बस उसको खोलोगे और जैसे ही आप अपना एनाकोंडा नेविगेटर खोलोगे वो ऐसा कुछ तो मिनट लगाएगा ओपन होने में। ऐसा नेविगेटर आपका ओपन हो जाएगा। अब ओके फाइन, तो इसमें ये देखो अलग अलग तरीके के आ रहे हैं। ये एक CXE प्रॉम्प्ट है, डेटा लोड, IBM वॉटसन, जुपिटर लैब, जुपिटर, पावर शेल, स्पाइडर। जनरली पाइथन सीखने के लिए एंड इन दिस कोर्स इज वेल हम जुपिटर नोटबुक का यूज करेंगे। तो आप यहाँ पे जाओगे, आप इसको बस लॉन्च कर दोगे, और जैसे ही आप लॉन्च करोगे आपके गूगल क्रोम में या जो भी आपका डिफॉल्ट ब्राउजर होगा उसमें इस टाइप का पेज खुल जाएगा। अब जहां पर भी आपको अपना एनालिसिस करना है या फिर अपना आप कोर्स करना है, सपोज इन माय केस बिजनेस एनालिटिक्स कोर्स करके मैंने टेक फोल्डर बनाया हुआ है, मैं वहां जाऊंगी। ऑलरेडी कोई पाइथन फाइल सेव्ड है तो वो ऐसे दिख रहा होगा, जिसका एक्सटेंशन होगा IPYNV अगर वो जुपिटर फाइल है, और ऐसे उसमें नोटबुक बना होगा एंड हेंस नोटबुक। और अगर नहीं, और आपको कोई अगर आपको पुरानी फाइल खोलनी है तो आप जाओ और बस खोल लो। तो आपको दिखाने के लिए जुपिटर नोटबुक जो मैंने आप लोगों के सेशंस के लिए बनाई थी अभी वो खुलेगी। तो ऐसे करके उसमें लाइब्रेरीज वगैरह का और जो मैं आपको नेक्स्ट सेशंस में बताऊंगी वो सब ऐसे इंटरफेस होगा, जिसमें आप लाइब्रेरीज इंपोर्ट करोगे, फिर आप अपना डेटा इंपोर्ट करोगे, फिर आप उस पर कुछ भी एनालिसिस करोगे। आप अपना डेटा एनालिसिस के बाद वापस एक्सपोर्ट करके भी किसी अपने लोकल सिस्टम के फोल्डर में डाल सकते हो। सिमिलरली अगर आपके पास कोई ऑलरेडी नहीं है बट आपको कोई नई बनानी है नोटबुक, तो आप यहाँ पे न्यू पे क्लिक करोगे और Python 3 खोल दोगे, तो ऐसे आपकी नई नोटबुक बन जाएगी। और फिर जब भी सेव करनी है तो इसको उसे सेव एज करके कोई भी फोल्डर का नाम देके, नोटबुक का नाम देके सेव कर सकते। सो दैट्स इट।
ये आपके लॉजिस्टिक्स अगले सेशन से पहले जरूर डाउनलोड कर लीजिए, बिकॉज इन्हीं लॉजिस्टिक्स के बेसिस पे आप अपने अगले सेशंस हैंड्स ऑन कर पाओगे फॉर पाइथन, सीक्वल एंड पावर पिवट। तो ये एनाकोंडा जरूर इंस्टॉल कीजिए, जुपिटर खोल के जरूर देखिए, जो मैंने आपको मटेरियल दिया है उसमें वो अपनी नोटबुक चला के देखिए, वेदर यू आर एबल टू रन इट और नॉट, एंड देन सी यू इन द नेक्स्ट सेशन। तब तक के लिए डाउनलोड इट, बी सेफ, बी हैप्पी, टाटा, बाय बाय।